ये कहानी है मशहूर कलाकार वीरेंद्र सक्सेना और एक मैना की। लॉकडाउन के दिनों की बात है। एक दिन चोट खाई मैना सक्सेना जी के घर आ पहुंची। उन्होंने खिलाया पिलाया, जख्म को मरहम लगाया, एक सच्चे दोस्त की तरह बुरे वक्त में काम आया। बस फिर क्या था, मैना ने भी खूब दोस्ती निभाई। ठीक होने के बाद भी सक्सेना जी से नियमित मिलने आई। अब प्राणायाम हो या खान पान, सोते जगते खाते पीते मैना रहती है सक्सेना जी के संग। अद्भुत है ना इस दोस्ती का फसाना। आपको भी अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करना।